हेलो मिस्टर सुचित जी, आपके चाहने वाले आपको दिल से याद किए। मिस्टर सुचित भाई प्लीज पिकअप द कॉल। आपको कोई दिल से याद कर रहा है सुचित जी, कृपया फ़ोन उठा लीजिए ना। हेलो मिस्टर सुचित भाई प्लीज फ़ोन उठा लीजिए। आपके किसी खास दोस्त का फ़ोन आ रहा है, कृपया फ़ोन उठाइए। हेलो मिस्टर सुचित प्लीज पिकअप द कॉल। आपका फ़ोन बहुत ही देर से बज रहा है सुचित जी।